Everyone, so I'm your host Numero Vania again, and today we are going to talk about planet Mars. So planet Mars से हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं? planet Mars इज़ नंबर 9, मंगल देव का नंबर है, आपके गोल्स मैनिफेस्टेशन का नंबर है, गोल्स इम्प्लीमेंटेशन का नंबर है। नंबर 9 के जो भी लोग होते हैं, दे आर लाइक कोकोनट, इट्स लाइक हार्ड फ्रॉम आउटसाइड एंड सॉफ्ट फ्रॉम इनसाइड। गुस्सा इन्हें थोड़ा सा ज़्यादा आता है, रेड कलर का ये लोग जो हैं अपनी लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। हनुमान चालीसा ये जितना ज़्यादा अपनी लाइफ में रीड करेंगे, कहीं ना कहीं इनकी लाइफ के जो गोल्स हैं उतने ज़्यादा जो है मैनिफेस्ट होते जाएंगे। हार्ड वर्किंग होते हैं, बहुत अच्छे इनके टीम मैनेजमेंट स्किल्स होते हैं। हनुमान जी को वर्शिप करते रहिए, सुंदरकांड का आप पाठ कर सकते हैं, हनुमान चालीसा आप पढ़ सकते हैं। किसी भी तरह के कई बार ब्लड इन्फेक्शंस होने के इनके साथ चांसेस होते हैं। आप ड्राइविंग रैश ना कीजिए, कई बार थोड़ी बहुत एक्सीडेंट पॉसिबिलिटीज़ भी होती हैं। So this is all about planet Mars and your host Numero Vania signing off. Till then, bye bye, take care, have a great day.